What's up guys, welcome back to another gameplay video of my outro. Guys, one person comment me and I like the comment very much. As you can see, lol, nice, you're growing very fast. You are gonna reach 1000 subs. Thank you so much bro for comment. So guys, आज की इस वीडियो में आपको अपनी सबसे महंगी और अच्छी गाड़ियों के बारे में बताऊंगा और दिखाऊंगा भी गाड़ियाँ आपको अपनी। ये देखें, पहली है मर्सिडीज़ SLS। इसका आप 360 व्यू देख लें और फिर मैं आपको अंदर से भी दिखाऊंगा। ये 3.6 लिखा है लेकिन मिरर इफेक्ट की वजह से उल्टा हो गया। गाइस आप देखें, मैं आपको अंदर से दिखाता हूँ। ये देखें, ब्राउन लेदर सीट्स हैं इसकी, 2 सीटर है, मर्सिडीज़ की है। ये देखें आप, और चला कर दिखा देता हूँ मैं आपको। इसके टायर बहुत अच्छे हैं, मुझे टायर इसके बहुत पसंद आए। ये देखें, सस्पेंशन भी काफ़ी अच्छा है। पिकअप देखें आप। मैंने गाइस क्रैशिंग ऑफ की हुई है, इस वजह से गाड़ी को कुछ नहीं होता। पिकअप बहुत अच्छी है गाड़ी की। अभी मैं वापस कराया तो मैं आपको और गाड़ियाँ दिखाता हूँ। मेरी सारी गाड़ियाँ नहीं है, इसके अंदर कुछ हैं जो मैंने दिखाई अभी। कुछ फ़िलहाल मैंने ये गाड़ियाँ खड़ी कर ली थी लेकिन मेरे पास पैसे ख़त्म हो गए थे, इसलिए वजह से मैंने मिशन भी नहीं काफ़ी देर हो गई थी नहीं खेले थे, इस वजह से मैं सिर्फ यही गाड़ी मंगवा सका जो अच्छी भी थी। ये देखें, पहली रोल्स रॉयस। ये मैंने पहले एक वीडियो बना चुका हूँ, उसके अंदर मैंने PM की गाड़ी चोरी की थी, प्राइम मिनिस्टर की रोल्स रॉयस। लेकिन है मेरी, लेकिन मैंने वीडियो ऐसी बताई थी। ये देखिए, मैं आपको चला कर दिखाता हूँ। इसकी मैंने सस्पेंशन कम करवाई है। ये देखिए, सस्पेंशन कम करवाई है, वैसे बहुत अच्छी सस्पेंशन थी इसकी। मैं इसको भी यहीं पे खड़ा देता हूँ पीछे। ठीक, मैं आपको और गाड़ियाँ दिखाता हूँ अपनी। ये है रोल्स रॉयस। ये सुबह हो गई, मैं आपको ये अपनी मर्सिडीज़ दिखा दूँ, मर्सिडीज़ S क्लास। गाइस ये भी बहुत अच्छी गाड़ी है, ये सेकंड लास्ट अपडेट में आई थी ये गाड़ी। ये काफ़ी अच्छी गाड़ी है, सस्पेंशन भी अच्छी है, लुक भी अच्छी है गाड़ी की, पिकअप भी अच्छी है। ये देखिए, और स्पीड भी काफ़ी अच्छी है इसकी। और ये देखिए, मैं ये मर्सिडीज़ SLS। और ये देखिए, इसको मैं उसी जगह पे खड़ा दूँगा तो कुछ इसकी वजह से टेस्ट ड्राइव भी हो जाएगी इसकी और गाड़ियाँ भी खड़ी जाएंगी। चलो मैं आपको और अपनी लास्ट गाड़ी दिखाता हूँ। वैसे तो मेरे पास बहुत ज़्यादा गाड़ियाँ हैं लेकिन इधर मैंने इतनी बताई हुई हैं। ये है लेक्सिस, ये मॉडिफाई की हुई है मैंने। ये देखें, ये पिकअप भी बहुत अच्छी है। मैंने इसका शायद नहीं, इंजन नहीं अपग्रेड करवाया मैंने, शायद नहीं करवाया मैंने। एक और पहली सी बेस्ट कार है, सबसे पहली कार, उसका मैंने इंजन अपग्रेड करवाया, और मैं अपने मॉन्स्टर ट्रक का भी। देखिए, बहुत अच्छी गाड़ी है। लेक्सिस, पहले मर्सिडीज़, रोल्स रॉयस, फिर मर्सिडीज़, फिर लेक्सिस। गाइस अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। थैंक यू सो मच।